بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, تو کیسے ہیں آپ؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے اور خیریت سے ہوں گے. آج میں نے اپنی ویڈیو کو تقریباً 1 ویک کے بعد اپلوڈ کیا ہے, بیکاز میری جو چھوٹی بیٹی ہے وہ بہت زیادہ بیمار تھی, جس کی وجہ سے میں جو ہے وہ اپنی ویڈیو کو اپلوڈ نہیں کر سکی یا بنا نہیں سکی. تو اس وجہ سے, اور پھر اس کے بعد میرا دل بھی نہیں کیا, جب وہ گھر آئی میں چاہتی تھی کہ میں پراپر اس کی کیئر کروں. تو پلیز آپ اس کے لیے دعا کیجیے گا کہ وہ بالکل ٹھیک ہو جائے. جی ہاں, اس سے دیکھنے سے پہلے میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر لیں. جی آج میں جو آپ کے لیے لے کر آئی ہوں وہ ہے وائٹامن سی کریم اور اس کے ساتھ ایک ٹونر. وائٹامن سی کریم میں ہمیں چاہیے ہوگا اورنج پیل پاؤڈر, یہ دیکھیے گا. یہ جو ہے ان کو جو اورنج کو میں نے ڈرائی کر کے رکھ لیا تھا, دین میں نے اس کا پاؤڈر بنایا. یہ ہوم میڈ پاؤڈر ہے, میں نے آرگینک نہیں لیا. یہ دیکھیے گا, یہ میں نے اس کو اس طرح سے اس کا پیسٹ بناؤں گی, بٹ میں نے ابھی اس کا پاؤڈر بنایا ہے. دیکھیے بہت فائن پاؤڈر نہیں بنا سکی, بٹ میرے سے جتنی کوشش ہو سکی میں نے اس کو بنا لیا, اور اس کی سمیل بھی بہت زیادہ اچھی ہے, کیونکہ اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ یہ واقعی اورنج پیل پاؤڈر ہے, یعنی کیونکہ یہ گھر میں بنایا ہوا ہے. میں نے اس کو بالکل بھی آن لائن نہیں پرچیز کیا, اور بالکل بھی میں اس کو باہر سے نہیں لیتی. آپ دیکھتے ہیں کہ اکثر لوگ جو ہے نا, ان کے جو اکثر نا برن ہو جاتا ہے کوئی حصہ آپ کے جسم کا ایسا, جس میں بہت زیادہ جلن ہوتی ہے. جلن ہونے کے بعد جب وہ آپ اس پہ کوئی بھی میڈیسن لگاتے ہیں, وہ ٹھیک تو ہونا شروع ہو جاتا ہے, لیکن جو اس کا نشان ہے وہ رہ جاتا ہے. تو جو چاول کا پانی ہوتا ہے وہ بہت زیادہ ٹھنڈا ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا. اس کو ایز اے ٹونر لوگ اس لیے یوز کرتے ہیں کیونکہ یہ آپ کی جو سکن ہے اس کو بہت زیادہ وائٹ کرتا ہے. یہ ایک وائٹننگ ٹونر ہے جو کہ آج ہم اس کو بنائیں گے. سب سے پہلے ہم بنائیں گے ایک نائٹ کریم جو کہ ہم نے رات کو لگانی ہے, اور دین جب ہم نے صبح کو اٹھ کر اپنے فیس کو واش کرنا ہے تو پھر ہم نے یہ والا ٹونر اپلائی کرنا ہے. اس کو بنانے کے لیے ہمیں جو اجزاء چاہیے ہوں گے وہ ہے جی اورنج پیل پاؤڈر, روز واٹر اینڈ ایلوویرا جل. ایلوویرا جل آپ کو پتہ ہے کہ جو یہ جو ہمارے پورس کو بہت زیادہ ٹائٹ کر دیتی ہے, یہ اینٹی ایجنگ ہوتی ہے, یہ ہمارے داغ دھبوں کو دور کرتی ہے, اینٹی بیکٹیریل ہوتی ہے. اس کا جو یوز ہے وہ اپنے چہرے, آپ کو پتہ ہے یہ ہمارے بالوں کے لیے بھی بہت زیادہ اچھی ہے. مجھے ایک میسیج ایک سسٹر کا آیا ہوا تھا کہ آپ نہ کوئی ایسی ویڈیو بنائیں جو کہ بالوں کو اسٹریٹ کرے اور لانگ کرے. جی ہاں, اس کے ساتھ ایک ریمیڈی ہے جو کہ میں خود بھی یوز کرتی ہوں, اور ماشاء اللہ میرے بال بھی کافی ہیلدی اور لمبے ہیں, اتنے بہت زیادہ لمبے نہیں لیکن لمبے ہیں. تو پھر میں آپ کو جو نیکسٹ میری جو ریمیڈی ہوگی, میں پوری کوشش کروں گی کہ میں وہ ہیئرس کے اوپر ہی بناؤں. اچھا, میں نے آپ کو کچھ دن پہلے وہ ایک جو ہے نیلس کی جو ہے وہ ریمیڈی بتائی تھی, اور میں نے کہا تھا کہ کچھ آنے والے دنوں میں آپ کو بتاؤں گی کہ میری نیلس کی کیا صورتحال ہے. تو لیٹس سی, آپ دیکھیں خود ہی کہ کیا صورتحال ہے میری نیلس کی, آپ خود ہی دیکھ لیں. اس دن آپ وہ والی میری ویڈیو نکال کر دیکھیں, اور اس دن آپ میری نیلس دیکھیں کہ میری نیلس کس طرح تھے اور کتنے کتنے تھے, اور اس دن کے بعد میرے آج نیلس دیکھیں. میں نے اس لیے ان کو نہیں کاٹا کیونکہ میں آپ کو دکھانا چاہتی تھی کہ واقعی ہی وہ جو ریمڈی میں نے نیلس کے اوپر بنائی تھی کہ وہ واقعی ہی کتنی اچھی ہے. یہ دیکھیں, چلیں یہ تو میں نے آج کنفرم کر دیا, میں نے کاٹے بھی نہیں. میں نے کہا میں اپنے ویورس کو دکھانا چاہتی ہوں کہ واقعی ہی جو میں ریمیڈی بناتی ہوں واقعی ہی کتنی ہی زیادہ یوزفل ہوتی ہے. تو ہم چلتے ہیں اپنی ریمیڈی کی طرف. ہم نے اپنے فیس کے حساب سے بنانی ہے نائٹ کریم. آپ اس کو 5 ڈیز کے لیے بنائیں گے, پھر آپ اس کو نیو بنا لیں, کیونکہ 5 ڈیز آپ بنائیں نا, پھر اس کے بعد اس کو فریج میں رکھ دیں, اور آپ کے پاس تو ہر چیز گھر میں ہی موجود ہوتی ہے, تو آپ فریش ہی چیز بنا کر یوز کر لیا کریں تو وہ زیادہ بہتر ہے. یہ ڈرائی اور آئلی سکن دونوں کے لیے بہت زیادہ اچھی ہے. اس کو اب بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے سب سے پہلے اپنے مطابق, میں نے یہ کریم آلریڈی بنائی ہوئی ہے تو میں آپ کو تھوڑی سی ہی بنا کر دکھاؤں گی, ٹھیک ہے. میں اس کی 1/2 ٹی اسپون کوانٹٹی لے رہی ہوں. اب ہم نے اس کو کیا کرنا ہے, اب ہم نے اس کو روز واٹر لینا ہے. ہمیشہ پہلے شیک کریں دین یوز کریں. آپ اس کو
थोड़ी देर के लिए भिगो के आपने रख देना है। अब वो थोड़ी देर कितनी है ये आप पे डिपेंड करता है, अगर आपको जल्दी नहीं है तो मैं आपको ऐसे दिखा देती हूँ, इस तरह तो काफ़ी टाइम वेस्ट हो जाएगा स्प्रे में निकलने में। ये देखिएगा आपने इसको इतना भिगोना है, ये देखिए कि ये अच्छी तरह से जो है वो भीग जाए। वो इसको मैं तो अक्सर इसको 1 या 2 घंटे के लिए भिगो के छोड़ देती हूँ। ये डिप करके ना मैं इसमें, ये देखें ये मैंने इस तरह बना लिया, इसको मैंने फिर अब 2 घंटे के लिए छोड़ दिया। पहले मैंने सोचा था कि मैं आपको दिखा भी देती हूँ, एक मैंने भिगोया हुआ है, मैं आपको दिखाती हूँ कि वो किस तरह का 2 घंटे के बाद हो जाता है। ये देखिएगा ये मैंने एक सीरम के लिए भिगोया हुआ है, ये देखें ये 2 घंटे के बाद इसकी कुछ शक्ल जो है वो इस तरह की हो जाएगी। ये देखें ये एक मैंने विटामिन सी का अपने लिए सीरम बनाना था, वो मेरा ख़त्म हो चुका था तो ये मैंने बनाया था। तो आप अगर इसको 2 घंटे भिगोएंगे ना तो इसके आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदे ही हैं, नुकसान तो बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि ये आपको पता है नेचुरल चीज़ों से बने के इसका तो कोई भी नुकसान नहीं है। अब हमने क्या करना है, अब 2 घंटे समझे 1 घंटा या 2 घंटे इसको भिगोए हुए हो गए हैं, तो हमने अब इसको इसका जितना पानी है उसको अच्छी तरह से स्क्वीज़ करके निकाल लेना है। मैं निकालती हूँ, आप चाहे तो स्ट्रेनर की मदद से निकाल लें और चाहे तो आप अपने हैंड की या फिंगर टिप्स की मदद से निकाल लें। ये देखिए मैं कोशिश करती हूँ, ये देखिएगा इसमें से जितना पानी निकलेगा सिर्फ दिखाने के लिए आपको, ठीक है, क्योंकि अगर आप बहुत ज़्यादा देर भिगोएंगे ना तो फिर पानी जो है वो काफ़ी ज़्यादा निकल आएगा। ये देखिए मैं स्ट्रेनर ही ले आती हूँ, इस तरह तो ये बिल्कुल भी नहीं निकल रहा। ये देखिए ड्रॉप्स निकल रहे हैं, आप जब इसकी क्वांटिटी ज़्यादा बनाएंगे तो ये ज़्यादा ही निकलेगी ना, ये देखिए। ये देखिए इस तरह निकल आई ये। अब याद रखिएगा 1 से 2 घंटे मेरी बहन जो भी है इसको भिगो के रखना है, फिर आपको ये विटामिन सी जो है क्रीम बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव लगेगी। अगर आप चाहें तो इसके अंदर विटामिन सी की टैबलेट भी ऐड कर सकते हैं, मेरे पास भी है, बट आप ये मैं एक सिंपल सी रेमेडी जस्ट सिंपल बना रही हूँ, जब मैं नेक्स्ट जेल के साथ बनाऊँगी तो मैं आपको विटामिन सी टैबलेट इसके अंदर यूज़ करने का एक मेथड बताऊँगी जो कि वो भी बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। जी हाँ, अब हमने क्या करना है, अब हमने एलोवेरा जेल लेनी है। ये देखें ये देखिएगा कि कितनी क्वांटिटी है इसकी, ये फुल 1 टी टेबल स्पून है, देखिए फुल 1 टी टेबल स्पून है, ठीक हो गया। इसमें अब हम एलोवेरा जेल उतनी ही ऐड करेंगे जितनी के ये है, जितना इसका हमने पानी निकाला था उतनी ही हम एलोवेरा जेल जो है वो इसमें यूज़ कर लेंगे। ये देखिएगा हल्की हल्की सी ऑरेंज सी कलर की ये क्रीम बन जाएगी, बिल्कुल इसका जो है ना टेक्सचर बिल्कुल पेट्रोलियम जेली की तरह हो जाएगा, जैसे वो वैसलीन का होता है ना, ये देखिएगा इंतहाई खूबसूरत और इंतहाई खूबसूरत स्मेल। मैं आपको ये थोड़ी सी लगा कर भी दिखाऊँगी, अब हम ज़रा थोड़ा सा साइड पर कर लें ताकि थोड़ी सी जगह बन जाए। वैसे भी ये विटामिन सी से भरपूर है, आपको पता है हमारी स्किन को ये हील करती है, हमारे जो स्कार्स बन जाते हैं पिंपल्स के बाद ये उनको हमारी स्किन को हील करने में मदद देती है। विटामिन सी जो है हमारे जो टैन होता है उसको कम करती है और हमारे वो कलर को बहुत ज़्यादा लाइट करती है, और आप इसको ही लगाते जाएं और कोई भी विटामिन सी का सीरम अपनी लाइफ में लाजमी रखें, क्योंकि ये हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है विटामिन सी। ये देखिए इसको हमने इतना सा लगाना, देख ले इसका कलर ऑरेंज, ये देखिए बिल्कुल पेट्रोलियम जेली की तरह ये बन गया। आपने इसको फेस वॉश करके अच्छी तरह से इसका जस्ट जेंटली मसाज करना है। मेरा आवाज़ थोड़ी सी भारी हुई है क्योंकि मेरा भी गला ख़राब है, 6 डेज़ मैं भी हॉस्पिटल में रह कर आई हूँ बच्ची के साथ, तो मेरा भी बहुत ज़्यादा बुरा हाल है, लेकिन काफ़ी देर हो गई थी, वीडियो अपलोड नहीं सही तरह से की थी तो फिर मैंने सोचा आज कर लेनी चाहिए। ये देखिए आपने इसको इस तरह से लगा लेना है और जेंटली मसाज करना है 2 से 3 मिनट। ये देखिए कर लिया, बस इसके बाद आप सो जाएं और सुबह जब आप उठें तो आप अपने जो है फेस को वॉश करें,
अच्छा वार्म वाटर से कीजिए, मतलब कि बहुत ज़्यादा ठंडा जो पानी है वो ना यूज़ किया करें अपने फेस पे, मतलब कि सर्दियों में, गर्मियों की बात नहीं कर रही, विंटर सीज़न है, सीज़न के हिसाब से बात करेंगे। उसके बाद क्या करना है, जब ये आपने वॉश करना है तो फिर वॉश करने के बाद आपने एक टोनर यूज़ करना है जो कि है वो राइस बॉइल्ड, ये बॉइल्ड राइस का पानी है जो कि हम ड्रेन करने के बाद मैंने इसको निकाल लिया था। अब हम इसको बनाते हैं, इन चीज़ों को साइड पर कर देते हैं। मैंने इसमें 2 टेबल स्पून जो है वो रोज़ वाटर का यूज़ किया है, आप देख सकते हैं 2 टेबल स्पून। आपने अपने फेस के हिसाब से बनाना है, आप इसको 15 डेज़ के लिए भी अपनी फ्रिज में बना कर रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। और ये जो चावलों का पानी होता है ये आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा मॉइस्चराइज रखता है, आपकी स्किन पे ड्राइनेस बिल्कुल नहीं आने देता, आपके चेहरे को बहुत ज़्यादा खूबसूरत और ग्लो लाता है, और आपके चेहरे को जो है वो वाइटनिंग की तरफ लेके जाता है। और जो टैनिंग होती है ना आपके चेहरे पर, आपके चेहरे पर दाग धब्बे होते हैं, ये उसको भी बहुत ज़्यादा जो है वो ख़त्म कर देता है, जो आपकी झाइयाँ होती हैं ये उसको आने नहीं देता, आपकी डार्क सर्कल को भी कम करता है। जी हाँ, इसमें अगर हम थोड़ा सा आलू का पानी मिलाकर और इसको आइस क्यूब बना लें और अपनी जो है डार्क सर्कल के इर्द गिर्द थोड़ी देर के लिए रब करें तो बहुत आने वाले कुछ ही दिनों में इंशाल्लाह आपको फ़र्क महसूस हो जाएगा। तो हम अपना टोनर बनाते हैं। हमने क्या करना है, हमने 2 टेबल स्पून इसमें डाला है, तो हम जो है थोड़ा सा गिर रहा है बट इट्स ओके, मैं तो काफ़ी ज़्यादा बना के रख लेती हूँ। ये बेसिकली ये मैंने अपने लिए ही बनाया था, तो मैंने कहा कि इसका भी रिव्यू करना चाहिए, ये बहुत अच्छी चीज़ है और एक तो नेचुरल है और इतना इस पे कोई इतना एक्सपेंस खर्चा भी नहीं आता कि हम इसको अफोर्ड नहीं कर सकते। ये देखिएगा एज आ टोनर यूज़ करेंगे, इसको मिक्स किया और जब हमने सुबह वॉश किया तो देन हमने इस तरह स्प्रे कर लेना है, दैट्स इट। स्प्रे करने के बाद इसको थोड़ी देर के लिए ड्राई होने दें और उसके बाद आप चाहें तो कोई भी अपनी ड्रे क्रीम कुछ भी आप यूज़ कर सकते हैं, कोई नुकसान नहीं है। मैं आपको बता रही हूँ ये इतना अच्छा है आपकी आपकी स्किन के लिए, आपके अगर जले हुए कोई निशान हैं, आपको कोई स्कार्स हैं, कोई प्रॉब्लम्स हैं, तो ये जो है ये खाली पानी ही जो टोनर है जिसको हम टोनर नेम देते हैं, ये जो है आपकी जो स्किन को है वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत और ग्लो की तरफ लेकर आएगा आहिस्ता आहिस्ता। जो देखिए मैंने आपको नेल्स की बताई थी, जो आपको देख ले मैंने उसको नेल्स को, तब वो कितने थे आप मेरी वो वीडियो देखें, 1 हफ्ते पहले की होगी, उस हफ्ते में आप मेरे नेल्स देख सकते हैं, देख लें। इसी तरह ये वाली भी जो रेमेडी है ये बहुत ज़्यादा अच्छी है, यूज़फुल है और मैं इसको ख़ुद यूज़ करती हूँ, देन मैं आपको बताती हूँ। मैं ऐसी कोई भी चीज़ आपको नहीं बताती जो कि मैंने ख़ुद यूज़ ना की हो। तो आज की मेरी ये तमाम जो वीडियो थी आपकी फ़ेस के लिए थी और ये बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। अब आपके दिल में ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि आप पूछना चाह रहे होंगे कि आपने तो विटामिन सी जो टैबलेट है उसको भी मिलाने का कह दिया लेकिन आपने ख़ुद नहीं मिलाया। मैंने मेरी बहन, अगर आपके दिल या किसी के दिल में कोई ख्याल आता है ऐसा, मैं उसका रिप्लाई पहले ही कर देती हूँ कि आप सोचें, लेकिन मैं पहले ही रिप्लाई कर देती हूँ। मैंने ये इसलिए इसमें नहीं डाली क्योंकि वो मैंने एक जेल में यूज़ करने के लिए बनाया हुआ है, टोटल विटामिन सी सीरम का मैं उसको नाम दूंगी। ये जस्ट मैंने नाइट क्रीम बनाई है सिंपली 2 चीज़ों के साथ, कि आपको ये भी प्रॉब्लम ना लगे कि उफ इतने सारे इंग्रेडिएंट्स, इतने सारे, ये सिंपल है लेकिन ये 100% काम करती है। कीप वॉचिंग, अपना ख्याल रखिएगा, अपनी दुआ में याद रखिएगा और मेरी वीडियो को इसी तरह ही पसंद कीजिएगा और वॉच कीजिएगा और कमेंट्स कीजिएगा ताकि मैं आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छी अच्छी वीडियोस को बना सकूं। अपना ख्याल रखिएगा, मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें। अल्लाह हाफिज़।